अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम अपने एंड्रॉयड मोबाइल में जब भी वीडियो बनाते हैं तो उसमें साउंड इफ़ेक्ट्स किस तरह से ऐड कर सकते हैं ट्रांजिशंस के साथ। ठीक है, तो आप जो है बग़ैर ट्रांजिशन के भी ऐड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो को देखते रहें। मैं काइनमास्टर में आपको बताऊँगा, लेकिन आप जो है पावर डायरेक्टर या किसी दूसरे वीडियो एडिटर ऐप में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तो चलें मैं आपको बता देता हूँ, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम काइनमास्टर को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर ये देखें, मैंने कुछ वीडियोस यहाँ पर ऐड की हैं। ठीक है, इंपोर्ट की हैं। तो आपने भी इस तरह से अपना प्रोजेक्ट जो है वो मुकम्मल कर लेना है। ठीक है, साउंड इफ़ेक्ट को आप जो है वो आखिर में लगाया करें। तो उसके बाद यहाँ पर ट्रांजिशन वाली जगह पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ से कोई ट्रांजिशन दे देनी है। ठीक है, जिस तरह मैं यहाँ पे एक ट्रांजिशन देता हूँ, ये वाली। ठीक है, और टाइम जो है आपने कम रखना है, 0.5 सेकंड रखने हैं। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा बैक आना है और इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है। ठीक है, उसे आपने जो है वो डाउनलोड कर देना है। तो डाउनलोड करने के बाद इस तरह की फ़ाइल आपके सामने आ जाएगी। इसे आपने एक्सट्रैक्ट करना है। ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक करके इसे एक्सट्रैक्ट कर देना है। तो यहाँ पर इस तरह से ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगी और इसमें आप देख सकते हैं बहुत सारी जो है वो फाइल्स हैं, साउंड इफ़ेक्ट्स हैं। ठीक है, उसके बाद हम काइनमास्टर में दोबारा आ जाते हैं। तो ये वाली कुछ साउंड इफ़ेक्ट्स हैं जो कि बहुत सारे यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं। तो चलें मैं यहाँ से ये वाला साउंड इफ़ेक्ट लगा देता हूँ। अभी आपको आवाज़ नहीं आएगी क्योंकि यहाँ पर मैंने माइक्रोफोन लगाया हुआ है। तो यहाँ पर आप लगा दें इस तरह। ठीक है, उसके बाद आप जो है वीडियो को प्ले करके सुने। ठीक है, आपका साउंड इफ़ेक्ट सही से लगा है कि नहीं। उसके बाद आपने इसका डुप्लीकेट लेना है और जितनी भी यहाँ पे जितनी भी ट्रांजिशंस आपने लगाई होंगी, ठीक है, तो वहाँ पर इसे ऐड करते जाना है इस तरह। तो मेरी तो ये वाली वीडियो है, आपकी जो भी वीडियो हो आप उस हिसाब से लगा सकते हैं। तो चलें यहाँ पे भी मैं एक ट्रांजिशन दे देता हूँ, ये वाली। ठीक है, इस तरह से आपने साउंड इफ़ेक्ट्स को ऐड करते जाना है। फिर उसके बाद तो ये कुछ सेटिंग है, ये आपने कर देनी है। उसके बाद यहाँ पे जो है ओके कर देना है और इस तरह से आप तीनों जितने भी आपने साउंड इफ़ेक्ट्स ऐड की होंगी तो वो आप कर सकते हैं, उनमें चेंजिंग कर सकते हैं इस तरह की। ठीक है, उसके बाद आपने फुल वीडियो को देखना है कि किस तरह की आपकी वीडियो जो है बनी है और किस तरह के साउंड इफ़ेक्ट और ट्रांजिशन ऐड हुए हैं। इन ट्रांजिशंस को आप जो है ये काइनमास्टर के स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और साउंड इफ़ेक्ट भी आप डाउनलोड कर सकते हैं काइनमास्टर से। ठीक, यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको साउंड इफ़ेक्ट्स मिल जाएंगी। तो यहाँ पर मैं काइनमास्टर की अपनी कुछ साउंड इफ़ेक्ट्स डाउनलोड की हैं, मैं अभी वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारी जो साउंड इफ़ेक्ट्स हैं ये काइनमास्टर की हैं। तो आप ये वाली भी लगा सकते हैं। ठीक है, ये भी बहुत ही अच्छी जो हैं वो साउंड इफ़ेक्ट्स हैं। आप इनमें हाई, मीडियम, लो क्वालिटी या इनमें बहुत सारी जो है वो साउंड इफ़ेक्ट हैं, आप इनका यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से आप डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस पर क्लिक करेंगे तो आप ये वाली साउंड इफ़ेक्ट जो हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं अपने पास और फिर उन्हें वीडियोस में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं हमारे चैनल पर तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह की इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियोस मिलती रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।